एक ओंकार साते गुर प्रसाद रहत नामा श्री गुरु गोविंद सिंह जी का, भाई प्रहलाद सिंह जी प्रथाए वचन श्री मुख वाक पातशाही दसवीं भाई दरियाई उदासी के प्रथाए होया, बोलना होया श्री सतगुरु जी का दोहरा। अबचल नगर बैठे गुरु मन में किया विचार, बोलिया सच्चा सतगुरु मूर्त श्री करतार। हुक्म होया प्रहलाद सिंह बेप जाते हंस राय, निकट बुलाया गुरु जी लीनो कंठ लगाए। अंग 250। पंथ चल्यो है जगत में गुरु नानक प्रसाद दे, रहत बताइए खालसे सुनो सिंह प्रहलाद। चौपाई होए सिख से टोपी तरह, सात जन्म कुश्ती होए मरे, जे सिख गल में पागा मिले चौपड़ बाजी गन का खेल है। जन्म सुहान पावेगा कोटे, बीजे हाथ बुरा इस खोट। पाग उतार प्रसाद जो खावे, सो सिख कुंभी नरक सजावे। दोहरा मीना और मसंदिया, मोना कुड़ी जो मार, होए सिख वर्तन करे अंत होएगा खुआर। वाहिगुरु के मंत्र बिन जपे और कोई जापो, सो साकत सिख मूल नहे। वचन है श्री मुख वाक, गुर का हुक्म मानना नहीं, करन सिख की सेव, सो बीज मलेश को प्रगट पछानो भेव। चौपाई हुक्म देख कारण रखे, गोलक गोप मिथ्या मुख भाखै। कार भेट सुख मन्नत चुरावै, ऐसा सिख गुरु नहीं पावे। टूट पर्यो माया की फांसी, प्रमता फिरे 184। सो बीज मलेश को जान, सुनो सिंह प्रहलाद सुजान। दोहरा गुरु खालसे आद लो, कहे थाप जग मह, सो साकत नर की सभा इनसे करे जो त्रोहो। सूहे अंबर पहन कर लेवे जो निस्वार, लगे तारना शीश पर सुटगे नरक मुंजार। बिन जप जाप जपे बिना, जो जेवे प्रसाद सो बिस्ता का किर्म होए, जन्म गवायो बादे। चौपाई परात काल गुर गीत न गावे, रास बिना प्रसाद जो पावे। बाहर मुखी सिख तिसको जानो, सब बर्तन मिथ्या तिस मानो। 184 प्रमता फिरे, बारे बार जग जन्मे मरे। गुरु बचन स्यों तुट्टा जाए, दरगा ताको मिले सजाए। दोहरा अकाल पुरख को छाड़ कारे, पजे देव कोई और। जन्म जन्म प्रमता फिरे, लहन सुख की ठोर। पाहन की पूजा करे गुरना निवाले शीश, सो साकत निगुरा सदा मारिया श्री जगदीश। करी था अपना जास की मोहे जो अपने हाथ, तिसकी संसर जो करे जर जावे कुल साथ। दोहरा कार पेट सुख मन्नत कर, जो सिख चित परमाय, सो साकत पापी सदा बिकट रूप हो जाय। बिकट अर्थ विकराल, डरावना भयानक। कुड़ी मार मसंद जो मीने का प्रसाद, ले जो
इनकै हाथ का जन्म गवावे बाद बाद व्यर्थ छाड़े सिखन के चरण को ले पंथ जो होर इथे उथे दुख लह गुरसिखन को चोर चौपई मढ़ी गोर देवल जो मन है पर पंथन को ऊज बखाना सो साकत गुर का सिख नाही फास पर जम कंकर पाही। अंग 251 टोपी देख नवावै शीस सो सिख नरकी दिसवे बीस अकाल पुरख की सेवा करे सिख वंश सगले लै तरे दोहरा गुरु खालसा मानी है प्रगट गुरु की देह जोए सिख मिलवो चहै खोज इनो मैं लेह कान कटे अर तुर्क का करे न मूल बिसाहे जो सिख गुर हित न करे सो नरके पर जाए हित न प्यार सतगुर की बाणी बिना रसना रटे जो होर सो मारिया जगदीश का पर नरक में कोर चौपी छे दर्शन की जो मात धारे कुल सबूल है नरक सधार वाज गुरु सिखन की सेवा मिथ्या मानो सुर नर देवा अकाल पुरख की मूरत देह प्रगट्यो आप खालसा देह मामो रंचक मिथ्या ने पाखी गुर नानक गुर अंगद साखी दोहरा लेना देना खालसे आन देव सब झूठ और देव इं मानिए ज्यो बारू की मूठ बारू रेता रेता दी मुठ अकाल पुरख के वचन स्यो प्रगट चलायो पंथ सब सिखन को वचन है गुरु मानियो ग्रंथ साफ चलियो जो जगत में है तिन्ह निभावो माथ वाहिगुरु के मंत्र बिन मिथ्या सारी गाथ सिख को सिख जो अंबर दीना कोट समेत जग फल कीना जो गुर की बाणी सिख लावे जीवन मोकत पदार्थ पावे चापी करे मले सिख चरना तेस सिख को मैं लीनो सरना करे प्रसाद सिख मोख पावे ते सिख के गुरवारने जावे दोहरा रह रास समय गुर हुकम को पढ़ प्रीत चित लाए एक बार रसना रटे प्रगट मिले मुह आए चौपई वचन प्रतीत रखे सिख जोई तैसे ही फल प्राप्त हुई गुर का वचन गुरु की मूरते भोगते मुकत वरसाते पूरते रहनी रह सोई सिख मेरा ओह साहेब मैं उसका चीरा करे अकाल पुरख की आसा जन्म मर कट डारे फसा दोहरा सत अकाल श्री वाहे गुरु परम बीज ए मंत सब सिखन को वचन है गुरु मानियो ग्रंथ चौपी कच्छ केस कंगा कृपान कड़ा और जो करो बखान ए कक्के पंज तुम मानो गुरु ग्रंथ को तुम सब जानो गुरमुख सिंह आज्ञा मोह दीनी रहत नामा तुम लिखो नवीनी एत श्री रहत नामा श्री गुरु कलगीधर गुरु गोविंद सिंह साहिब जी भाई प्रहलाद सिंह प्रत संपूर्ण अंग 252 एक ओंकार साते गुर प्रसाद भाई चोपा सिंह दा रहत नामा गुरु का सिख शराब कवि न पीवे साख जे तो पीते माते दूर होए बारलो पवे वेचे आए
गुरु का सिख कन्या ना मारे, कुड़ी मार नाल ना वरते, कन्या का पैसा ना खाए, नाता गुरु के सिख नाल करे, गुरु का सिख जन्यू टिके दी कान ना करे, गुरु का सिख गरीब की रसना को गुरु की गोलक जाने, गुरु का सिख पदन ना करावे, प्राणी का शरीर अंत होवे ता कीर्तन करावे, यथा शक्त साथ प्रसाद ले जाए, धर्म किरत के नफे विचों गुरु अर्थ दसवंद देवे, धर्म सालिया पीर और मसंद न बने, रसोईया सिख रखे, लंगर में न गोहा बाले, न गोहे दा चौंका ही देवे, चोरी यारी ना करे, जुआ ना खेडे, प्रसाद बरतौंदा बोले ना, बोले ता मुख को रुमाल से टके, पिंडा खुरके ता हाथ धोए लवे, सब कार्यों के आद में अरदास करे, अपने गुरु बिना होर न जाने, धर्म उपदेश करे, संबंधियां नूं धर्म च लियावे, गुरु की बाणी बिना होर न पढ़े न सुने, वाहिगुरु जी की फतह मिलने वक्त बुलावे, सिख के संकट को ज्यों त्यों करके दूर करे, गुरु का सिख गोर मड़ी सती मुसीत मुल्ला काजी ब्राह्मण आदि नू ना मन्ने, लड़के नू श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का शुद्ध पाठ सिखाले, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का भोग पावे, पिंड विच एक स्थान साधु संगत का बनावना, जहां साधु संगत एकत्र होवे, आया गया विश्राम करे, आग्या गुरु ग्रंथ साहिब जी की मननी, अमल प्रसादे दा रखना, शस्त्र रखने, मसंदा नू नहीं मनना, रण में पिठ नहीं देनी, खालसा हिंदू मुसलमान से न्यारा रहे, सिख से कुरहत हो जाए ता सब के आगे हाथ जोड़ खड़ा होवे, तनखा लगवा कर बुछावे, सिख नू बख्शने वक्त अड़ी नहीं धरनी चाहिए, सिख कल्फ खजाब ना लगावे, जो लगावे सो तनखाहिया, जो सिख चिट्टे के चुगे सो तनखाहिया, सिख को देख के पहले फते बुलाए, जो फते ना मन्ने सो तनखाहिया, अन अमृत के से जो बरते सो तनखाहिया, विवाह में या अग्गे पिछों बेसबा का तमाशा देखे सो भी तनखाहिया, सिखां दा मामला सिखां विच निबड़े, जो सिख दे बिना कहे हाकम दे जावे सो तनखाहिया, करजा देन वाला जो बेमुख होए सो तनखाहिया, वचन कह के जो मुकरे सो तनखाहिया, दगा करे सो तनखाहिया, एक ओंकार साते गुर प्रसाद, भाई दया सिंह जी दा रहतनामा, गुरु का सिख माट बुत तीर्थ देवी देवता वर्त पूजा अर्चा मंत्र जंतर पीर ब्राह्मण पुछना, तर्पण गायत्री किते वल चित देवे नाही, अंग 257 खालसा सो जिन तन मन तन अकाल पुरख जी नू सौंपया है, जिनेऊ ना पाए कर्म मृत साध पितर पिंड वेदक विवाह आदिक ना करावे, सब जुगत गुरु की मर्यादा अरदास से ही करे, किसी का कार्य होवे उसको सवारे, गुरुद्वारे जावे मार्ग में ब्रह्मचर्य तारे, जिस गुरसिख नु कोई कुड़माई करे नाही, तिस नु लोच के करे करावे, को सिख होवे तिसको सिख करे, कन्या को मारे मोने को कन्या देवे सो तनखाहिया, सिख को सिख पुत्री दई सुदा सुदा मिल जाए, दई पादनी को सुता अह मुख अमी चुआए, नाक कान न छेदे अखंड रहे, चौथे दिन के शीश स्नान करे,
काले चिट्टे नीले खट्टे वस्त्र धारे सिंहों को बराबर का पाई समझे जिसके पीतर त्रोह है सो नरक को जाएगा सर्वर आदि की जो शीरनी खावे सो तनखाहिया तिलक धागा पावे सो तनखाहिया पांच सिंह मिलकर रहत विवेक का गुरमत करे गोडे वाली गोडे टकनी कछ ना पहरे जो पहरे सो तनखाहिया लंगर में चौंका मिट्टी का देवे हिंदू मुसलमान की कान को मिटे एकादशी आदक व्रत न तारे आनंद बिना विवाह न करे घोड़े और शस्त्र की सार रखे लोभ कर खाए और प्रसाद को निंदे सो तनखाहिया जो श्राद्ध विवाह ब्राह्मण से करावे गुरु की रीत ना करे सो तनखाहिया एत समाप्तम असवारी की देख रेख संभाल पूरी पूरी करे जी। पोथी अंग 253 नंबर 140 एक ओंकार सत गुर प्रसाद रहत नामा बाबा सुमेर सिंह साहेब जी दोहरा श्री गुरु नानक रूप दास पंथ खालसा खास कर प्रणाम समीर हारे उचरे रहत प्रकाश गुरु ग्रंथ बाणी विखे देखम बुद्ध नह जास आदे अंत में एक सम सुई खालसा खास जास जिस गुरु खालसे जी दी धन गुरु ग्रंथ साहिब जी दी गुरबाणी जी बारे बेखम कठन भाव नास्तक बुद्ध नहीं है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अखर अखर ते गुरु भावना तार के हर श्वास वाहिगुरु वाहिगुरु गुरु जी नू नमस्कार दा है जी। विपर गाए मैं दवै सो की रोचना रुचै चित जास सिंह समीर अकाल प्रिया सोई खालसा खास चार बरन के सिख मैं समता समत प्रकाश सिंह समीर अकाल प्रिया सोई खालसा खास कच्छ केस कृपाण प्रिया कंगा कड़ा सदीव जो तारत टारत नहीं सोई खालसा दैव दैव वाहिगुरु स्वरूप जी हना गुरबाणी दिल प्रीत की रीत न रुचे और सिंह समीर अकाल प्रिया सुई खालसा मोर दसों गुरन में एक सी बुद्ध सुध यह आहे सिंह समीर अकाल प्रिया जान खालसा ताहे अंतर बाहर जथा क्रम साधु सिंह स्वरूप सिंह समीर अकाल प्रिया सोई खालसा भूप साधु सम सब जगत में सिंह स्वरूप अनूप सिंह समीर अकाल प्रिया सोई खालसा भूप देखते ही जाके सदा दुर्जन चित पै होए सिंह समीर अकाल प्रिया कहिए खालसा सोए सतनाम श्री वाहिगुरु जाके साध रेद माहे सिंह समीर अकाल प्रिया कहिए खालसा ताहे।
अंग 254 पुथी अंग 254 देखन मैं बांको लगे काको चेतना दुखाई सिंह समीर अकाल प्रिय सो खालसा कहाई बांको सुंदर डलकदा मत्था पांच मेल के मेल सो अंतर बाहर दे इन से जो वरते नहीं अहे खालसा से मरन जन्म को पै नह जिह सुपन हृदय उठाई हारे समीर हारे भगत प्रिय सुख खालसा कहाई कन्हैया याहि सिंह को मोमन को नह दे सिंह समीर अकाल प्रिय सो खालसा अपेयो पेत रहत रब स्वरूप अपेयो निडर ज्यो लो या जग में रही हारे गोर भगत न त्याग सिंह समीर अकाल प्रिय सो खालसा सुभाग तंते नव नव नित उठे भगति पाओ तरंग सिंह समीर अकाल प्रिय सो खालसा भंग जग को आपन में लखे अपने को जग माहे सिंह समीर सो खालसा त्यह सम दूसर नाहे दास ग्राही त्यागी सो दास ब्रह्म ज्ञान लैलीन सिंह समीर सो खालसा सर्ब लालसाहीन नवदा भक्ति को सदा जां कै चित में भाव प्रेम पाद साध नैन जहे सोई खालसा राव सत्य नाम के नाम जह राम अल्लाह पर्यंत द्वैस बुद्ध नह जास जी सो खालसा दिखंत कारण या जग को जो हरे तारण तरण दयाल सास प्रेम में मगन मान सोई खालसा खयाल शस्त्र न त्यागे कबहूं जो यास सिंह स्वरूप सिंह समीर अकाल प्रिय एहे खालसा भूप काल बतीत करे जो नित विद्या बाक विनोद सिंह समीर अकाल प्रिय विदत सदा चह ओर सजल नैन वैराग जत अत अनुराग समेत बार बार गौर गुण संत तासन मान कर हेत सन साथ नीचा जाने आप को ऊच लख संसार सर्वरेण मन जास को सो खालसा अपार जम्बपरा को पै न जित सदा मस्त हरे रंग सिंह समीर अकाल प्रिय सो खालसा अपंग मन नीचा मत ऊच जह मत रखा गुर वाहो केसां सासां साथ है सदा निवाहो यह चाहो गुरु खालसे की तहल नवन रुचि कारे जोए तास शरण सुमेर हारे एहे खालसा सोई नगन शीस पोगै नहीं
भोजन करै न पियार, सिंह समीर अकाल प्रिया सो खालसा पार। गुरबाणी की एक तुक ताके अर्थ अनंत, ताहे विचारत ही रह सो खालसा महंत। राम रमंता सर्व में यह सतगुर की वाक, या ते द्वैष न करे जो सोई खालसा पाक। तुरकन की संगत कबू करै ना को बाल तार, सिंह समीर अकाल प्रिया सो खालसा पार। सनमुख शस्त्र जो लगत है रदर लिपत तन होए, होरी को जो खेल लख खिले खालसा सोए। राम आदक अवतार की निंदा करे न आप, श्रवण हो ते नह सुने जो सो खालसा अपार। हर जस गुर जस भगत जस करे श्रवण पोट पान, सो समीर हर खालसा रे मन कर तह तयान। श्रवण कन पोट डूने पोथी अंग 255। निंदा न कीजे काहु मत, सब को समता पाओ, पेखी प्रभु न पीजे या तुक को नित चाओ। सिंह होए कर जो करे पुना पास कोई और, ते कुल ताको त्यागी सोई खालसा मोर। उचिष्टे नह खाए कह नह उचिष्ट कह देहे, बिन प्रेही सो खालसा सदा सींच राते पेव। गुरु जी का प्यारा खालसा किसे दा उचिष्ट जूठा ना खावे, अते ना ही अपना उचिष्ट जूठा किसे नू देवे। समूह रहत नामे गुर प्रसाद संपूर्णं।